कुछ लोगों का प्रश्न आया कि तुलसी, अदरक और लौंग ये तो हमें मिल पाता नहीं, कैसे काढ़ा बनाएं, सवेरे सवेरे सोचना पड़ता है। तो उनके लिए बता रहे हैं, मेगा स्टोर से आप स्वसारी क्वाथ, मुलैठी क्वाथ और दिव्य पे ये तीनों पैकेट मंगा करके आप घर में रख सकते हैं और इसे 10-10 ग्राम पानी में डाल करके रात में ही छोड़ देना है और सवेरे छान करके इसको गर्म करके आधा हो जाए तो पी लेना है। साथ में अगर फेफड़े को कफ से बचाना है तो स्वसारी वटी और ब्रोंकोम फेफड़े में कफ जमने से रोकने के लिए अद्भुत चमत्कारिक औषधि है। तो अपने घर में ये सारी औषधियाँ अवश्य रखें और अपने आप को और अपने परिवार को इस सर्दी के मौसम से ज़रूर बचाएं और स्वयं स्वस्थ रहें, सबको स्वस्थ रखें।